जो टाइम टेबल आ चुका है। जी हां दोस्तों, यहां पर मैं आपको एग्जाम डेट के बारे में और टाइम टेबल के बारे में, एग्जैक्ट आपकी जो शिफ्ट होगी, कितनी शिफ्ट में आपकी एग्जाम चलेगी, कितनी पाली में आपकी एग्जाम चलेगी, वो मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं इस वीडियो के अंदर। आप सभी के काफी समय से काफी कमेंट्स आ रहे थे कि सर हमें बताएं कि एग्जाम जो है हमारी अल्फाबेटिकल होगी या एग्जाम हमारी रेलवे के द्वारा जो कंडक्ट कराई जाएगी उसके अकॉर्डिंग ही होगी। तो दोस्तों यहां पर जो आपकी एग्जाम है अल्फाबेटिकल नहीं होगी, यहां पर एग्जाम जो है आपकी रेलवे के द्वारा जो शेड्यूल निकाला जाएगा उसी के अकॉर्डिंग चलेगी। क्योंकि पहले जो रेलवे एग्जाम लेता था अल्फाबेटिकल लेता था, लेकिन अब जो एग्जाम हो रहे हैं जैसे कि आप देख सकते हैं ग्रुप डी के, लोको पायलट के, इन सभी के जो एग्जाम हो रहे हैं ये सभी जो एग्जाम है बिना अल्फाबेटिकल हो रहे हैं। तो दोस्तों यहां पर आरपीएफ में भी जो एग्जाम होंगे वो बिना अल्फाबेटिकल होंगे और यहां पर ग्रुप डी के जस्ट बाद ही आपके एग्जाम शुरू हो रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि आपके जो भी सवाल और डाउट्स है सारे क्लियर हो जाए। और दोस्तों आप सभी से शिकायत रहती है आप वीडियो देखते हैं पर लाइक नहीं करते, तो ज्यादा से ज्यादा वीडियो को लाइक करें ताकि हम आपके लिए और वीडियोस लेकर आ सकें। दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो के नीचे इस लाल बटन को दबा करके, और पास में आपको एक घंटी का बेल आइकन दिखेगा, इसको भी आप दबा दीजिएगा ताकि हम जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करेंगे तो नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और प्लीज दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें। अगर आपने वीडियो देख रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और इसे फेसबुक में और व्हाट्सएप ग्रुप में दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा ताकि आपके साथ साथ आपके दोस्तों को भी इसकी जानकारी मिल सके। और दोस्तों अगर आप किसी भी भर्ती की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो आर्मी हो, एसएससी जीडी हो, आरपीएफ हो, पुलिस की कोई भी भर्ती हो, सीआरपीएफ हो या सीआईएसएफ हो, और दोस्तों अगर आपको लगता है कि आपको मेडिकल से रिजेक्ट कर दिया जाएगा, निकाल दिया जाएगा, अगर आप में नॉकनिस की समस्या है या फ्लैट फीट की समस्या है, तो दोस्तों आप टेंशन ना लें क्योंकि आपके लिए हमने एक चैनल बनाया जिसका नाम है नियो फिटनेस वर्ल्ड। आप यहां पर जाएं, आपको ये वीडियोस मिल जाएंगे और हम आपके लिए और भी अच्छे वीडियोस लेकर आते रहेंगे जिससे आपका जो भी सिलेक्शन होगा गवर्नमेंट जॉब्स में, किसी भी डिफेंस में नौकरी पाने का, वो हम आपको पूरी कोशिश करेंगे हमारी तरफ से। ठीक है दोस्तों, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी का बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। दोस्तों रेलवे द्वारा आरपीएफ की जो परीक्षा है वो दिसंबर महीने से शुरू की जा रही है, तो आपके पास बहुत कम समय बचा है। आप अपनी तैयारियों को लेकर के बिल्कुल सीरियस हो जाएं और परीक्षा की तैयारियों में जुट जाएं क्योंकि आपके पास यहां पर बिल्कुल कम समय रह चुका है। आप देख सकते हैं 17 दिसंबर से आपकी परीक्षा शुरू हो जाएगी, 17 दिसंबर को चलेगी, 18 दिसंबर को चलेगी, 19 दिसंबर को होगा, 20 दिसंबर को भी होगा और 21 दिसंबर में, मतलब 5 दिन आपकी परीक्षा चलेगी। और यहां पर आप अब बात करते हैं शिफ्ट की, टाइमिंग की, तो यहां पर 3 शिफ्ट में आपकी परीक्षा चलेगी। पहली शिफ्ट होगी 10 से 11:30, दूसरी होगी 1 से 2:30 बजे और तीसरी होगी 4 से 5:30 बजे। 3 शिफ्ट के अंदर आपकी ये परीक्षा चलेगी। दोस्तों अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और दोस्तों में व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप में जरूर शेयर कीजिएगा क्योंकि आपके साथ आपके दोस्तों को भी पता होना चाहिए कि आरपीएफ की जो एग्जाम डेट है कब है और कब से परीक्षा शुरू होने वाली है। दोस्तों ये जो एग्जाम डेट है टेंटेटिव एग्जाम डेट है, अभी इसका ऑफिशियली कंफर्मेशन नहीं आया है, लेकिन आप ये मान के चलिए कि एग्जाम जो है आपकी दिसंबर में कंडक्ट कराएगी रेलवे। जी हाँ दोस्तों, ये हमें सूत्रों के मुताबिक पता चला है कि एग्जाम जो है आपके 17 दिसंबर से शुरू हो रहे हैं, तो आप ये मान के चलिए 90% की आपकी एग्जाम जो है दिसंबर में शुरू हो जाएगी। दोस्तों अगर आप पाना चाहते हैं रेलवे भर्ती से जुड़ी हुई सबसे पहले